बोले कुछ कहना चाहोगे? हाँ जरूर, जय बोलेगी। आज है 9 तारीख, दिन के बज रहे 12 और हम निकल लिए हरिद्वार से घर की तरफ। और रास्ते है रुक के तो जाएंगे नहीं, पर रास्ते में बीच में रुक जाएंगे। जय बोलेगी। बोल शंकर भगवान की। बस्ती में नाचूं मैं चढ़ के पहाड़, दरिया में कश्ती में नाचूं मैं, शंकर शैतान से